मुंबई मेट्रो अंधेरी जाती है, वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे पर बनी हुई। ये उसके अंदर का दृश्य, और हम यहाँ से मेट्रो से बाहर का दिखला रहे सफ़र का। ये मुंबई मेट्रो की खिड़की से बाहर का दृश्य दिखाई पड़ रहा है। अभी थोड़ी समय में ये मेट्रो ट्रेन डिंडोसी स्टेशन पर रुकेगी। डिंडोसी मेट्रो स्टेशन। डिंडोशी स्थानक, डावीकडील दरवाजे उघडतील. ट्रेन आणि प्लॅटफॉर्म मधील अंतरावर लक्ष द्या. Dindoshi Station. Doors will open on the left. Please mind the gap between train and platform. दरवाजापासून अंतर ठेवून उभे स्थानक पर्यंत जाणार आहे. पुढील स्थानक आकुर्डी. This train terminates at Andheri West Station. Next station is Akurdi. ये मुंबई मेट्रो का एक शानदार नज़ारा। वाकई माया नगरी है मुंबई। आकुर्डी स्थानक, डावीकडील दरवाजे उघडतील. ट्रेन आणि प्लॅटफॉर्म मधील अंतरावर लक्ष द्या. Akurdi Station. Doors will open on the left. Please mind the gap between train and platform. Thank you for traveling with Mumbai Metro. Please remember to take all your belongings with you. दरवाजापासून अंतर ठेवून उभे राहा. ही ट्रेन अंधेरी पश्चिम स्थानक पर्यंत जाणार आहे. पुढील स्थानक पोईसर. This train terminates at Andheri West Station. Next station is Boisar. अंगुलीपाडा स्थानक, डावीकडील दरवाजे उघडतील. ट्रेन आणि प्लॅटफॉर्म मधील अंतरावर लक्ष द्या. Ulvaripada Station. Doors will open on the left. Please mind the gap between train and platform.
यह मुंबई मेट्रो का दहसलपुर मेट्रो स्टेशन। इस स्टेशन के बाद आगे जाने के बाद से मीरा रोड का एरिया शुरू होता है। दहसर फिलहाल मुंबई का आखिरी शहर उपनगर है। यह दहसर का मेट्रो स्टेशन। रविवार का दिन होने के कारण आज स्टेशन लगभग खाली सा है। जिसका महिलाओं के लिए आरक्षण किया गया है। Attention please. The train to Nagapur is going to enter platform number 1. कृपया ध्यान दें। ट्रेन प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 पर प्रवेश करने वाली है।